अभी कुछ दिन पहले ना मैं मार्केट से फ्रेश मेथी की भाजी लेकर आई थी, पर वो व्रत की वजह से नहीं बन पाई और एकदम मुरझा गई। पर मैं नहीं फेंक सकती थी इसे, क्योंकि मेथी की भाजी मेरी फेवरेट है। मैंने उसे काट के साफ कर लिया, पैन में घी गर्म किया, जीरा और अजवाइन के साथ मेथी की भाजी को ऐड करके थोड़ी सी चीनी डाली और इसको भून लिया भाजी को। फिर 1 कप बेसन, आधा कप चावल का आटा, हल्दी, लाल मिर्च, नमक डालकर और ये भाजी को मिक्स करके अच्छे से एक डो तैयार कर लिया इसका आटे का। पानी की हेल्प से टाइट ही रखना है डो को, सॉफ्ट नहीं करना है। फिर ये वाली स्टिक की शेप बनाई, आप कोई भी शेप बना सकते हो। और फिर मैंने इसको फ्राई कर लिया, एकदम ना क्रिस्पी और बहुत ही अच्छी बनी थी। आपको आवाज़ से समझ में आ रहा होगा। ये न्यू स्नैक होली पर भी बनाया जा सकता है।